वाह, ये क्या कर रहा है? इतने सारे जंगली जानवर देखो, बेबी को घेर के रखा हुआ। वाह, ये तो बहुत ही खतरनाक जानवर है। देखो कितने सारे बेबी को घेर के रखा हुआ। हमको तो हेल्प लेने के लिए एरोप्लेन से स्पाइडरमैन को बुलाना पड़ेगा। और यहाँ पे देखते हैं क्या है। वाह, ये तो मुंह फाड़ के हंस रहा है बहुत तेज। ये तो बहुत ही खतरनाक आदमी है। चलो हम यहाँ पे देखते हो, हम एरोप्लेन को बुला के लाते हैं स्पाइडरमैन। इसको बेबी को तो बचाना पड़ेगा। ओ चलो, एरोप्लेन किधर है? चलो हम स्पाइडरमैन को बुला के लाते हैं फटाक से। वाह स्पाइडरमैन, चलो। वाह हेलीकॉप्टर, तुम स्पाइडरमैन को हमारे पास भेजो जल्दी। हमारा बेबी को घेर के रखा हुआ है। चलो जल्दी जल्दी चलो यहाँ से, और बचाओ बचाओ, हमारा बेबी को बचाओ। चलो सबको गोली मारो यहाँ से, शाबाश। चलो मारो सबको, फटा। चलो ये बाघ को मारो, बाघ तो बहुत खतरनाक आदमी है। और इधर क्या है? ये तो बहुत तेज हंस रहा है। चलो हम पहले बेबी को बचा लेते हैं। चलो इसको गोली मारो। चलो बाबू, हमारा तो बंदूक का गोली खत्म हो गया है। अभी हम हल्क को बुलाते हैं। हल्क किधर? वाह वाह, देखो कितना मोटा हल्क है। ये इसका बॉडी देखो, बहुत खतरनाक बॉडी है। चलो हल्क, चलो फटाफट तुम बेबी को बचाओ। और तुम कौन सा चड्डी पहना हुआ? काला काला, बहुत ही सुंदर चड्डी है तुम्हारा। और पिछड़ा में देखो छेद भी है तुम्हारा। चलो बेबी को बचाओ फटाफट। चलो हल्क, तुम बंदूक ले लो फटाफट, और चलो इसको मारो जल्दी। टुस टुस टुस। चलो शाबाश हल्क, तू बहुत बढ़िया काम किया है। चलो इसको भी मारो, ये तो बहुत खतरनाक है। चलो मारो इसको भी। टुकुसिया, अरे बाप रे साला, ये तो और खतरनाक है। इसको मारो। ये तो डायनासोर देखो बेबी के सामने बैठा हुआ है। चलो इसको मारो। ढुसके ढुसके, चलो इसको भी मारो। बाघ तो बेबी को लग रहा है कि खा लेगा साला। चलो इसको मारो हल्क, तुम बहुत ताकतवर हो। मारो इसको फटाफट। टुकुसिया, शाबाश। ये देखो बेबी कितना मुस्कुरा रही है। और ये तो बहुत तगड़ा हंस रहा है। ये देखो कितना जबरदस्त हंस रहा है। वाह, चलो बेबी को हम बचा लेते हैं। चलो स्पाइडरमैन को इधर भगाते, इसके पास गोली नहीं है। वाह, अरे यहाँ पे देखो, अरे बाप रे, यहाँ पे कितना मोटा पेड़ है। पेड़ के पीछे लगता है कि वो ऑटो छुपा हुआ है। वाह वाह, देखो कितना सुंदर ऑटो है। इधर देखो इसका चक्का भी है मोटा मोटा। ये देखो चक्का घूम रहा है। बाबू हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दो फटाफट। चलो हम ऑटो को चलाते हैं, शाबाश। चलो हम इसको दबा देते हैं। अरे बाप रे, यहाँ पे क्या है? ये तो हल ट्रैक्टर भी चला रहा है। वाह, ये देखो बहुत अच्छा है। अरे बाप रे, यहाँ तो देखो ये डंपर ट्रक भी है। ये तो मट्टी भर के रखा हुआ है। शाबाश, तो मट्टी लेके चलो बेबी के पास। वाह वाह, ये क्या कर रहा है? ये तो डायनासोर लग रहा है कि ये, इसको देखो स्पाइडरमैन को